वेलकम टू आवर चैनल लाइफ साइट विजिट। मैं हूं आपकी होस्ट, आपकी दोस्त सोनम, एंड आ गई हूं एक और अमेजिंग प्रोजेक्ट के साथ। जी हां, आज हम आए हैं सेक्टर 65-11 फेज में बेवरली गोल्फ एवेन्यू में, जो कि बहुत ही अमेजिंग एंड लग्जूरियस प्रोजेक्ट है गाइस। अगर मैं इसकी कनेक्टिविटी की बात करूँ तो ये चंडीगढ़ से 0 किलोमीटर पे है। जी हाँ, मेरे ऑपोजिट ही चंडीगढ़ रोड आ जाती है। साथ ही साथ अगर मैं आपको बताना चाहूँ तो यहाँ पर इसकी दो एंट्रीज रहेगी, दूसरी एंट्री भी इधर से है। ये हम सेकंड एंट्री पे खड़े हैं। एंड फ्रेंड्स, इसकी कनेक्टिविटी की अगर मैं दोबारा बात करूँ तो एयरपोर्ट रोड से भी ये कनेक्टेड है। तो गाइस, चलते हैं हमारे प्रोजेक्ट की तरफ। सबसे पहले मैं सिक्योरिटी की बात करूं तो सिक्योरिटी यहां पे 24/7 रहने वाली है। गार्ड, सीसीटीवी, बूम बैरिकेड, सब कुछ यहां पे रहने वाला है आपकी सिक्योरिटी के लिए। साथ ही साथ अगर मैं प्रोजेक्ट की बात करूं तो ये प्रोजेक्ट 7.5 एकड़ में बिल्ट अप है, जहाँ पर 30% कंस्ट्रक्शन रहेगी एंड 70% ग्रीन एरिया को डेडिकेटेड रहेगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो गाइस, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मेरे लेफ्ट हैंड साइड पर आ जाता है द मोहाली क्लब, जो कि एक 5-स्टार होटल है। एंड यहाँ पर आ जाता है हमारी बेसमेंट पार्किंग का रास्ता। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। तो फ्रेंड्स, ताकि आपको डिटेल्ड व्यू मिले हमारे प्रोजेक्ट का, तो हमारे बीच है हमारे सेल्स टीम से विदुषी मैम। विदुषी मैम, हाउ आर यू डूइंग टुडे? हेलो मैम, आई एम डूइंग ग्रेट। ओके, सो सबसे पहले मैं आपसे प्रोजेक्ट के बारे में जानना चाहूँगी कि टावर्स के बारे में, फ्लैट्स कैटेगरी के बारे में थोड़ा बहुत हमारे व्यूअर्स को बताइए। Right, so we have actually 14 towers and in every tower there are 11 floors. So, and every apartment starts from the first floor. On the ground floor, there's a grand reception area, lobby, waiting lounge like this. So we have actually three categories, two categories in 3+1, Optima, Maxima and Luxima. Optima, Maxima is 3+1, Luxima is 4+1. And you can see we are almost on the finishing stage. So it is a possessionable state. And we are just one road distance towards the Chandigarh. Okay. There is sector 48 Chandigarh in front of us, and there is a 4-star property, Mohali Club. We have already discussed that. So one thing I want to tell ma'am, I want to ask basically ki connectivity, jaise hi kaha jata hai ki Chandigarh se 0 kilometer. So what are the other connectivity USPs for? Well, ma'am, there is 500 meters Manam Mangal School is there, and 7 minutes from Forties Hospital, and the best part is 1 kilometer from the Best Tech Mall. Wow. So like everything is available. Is we here, are basically like, at the center. Yeah. So as it is said that we are here in a developed area. हम already developed area में ऐसा नहीं कि कुछ future में मिलने वाला है, सब कुछ अभी से already available होने वाला है. And जो golf की बात कर रहे हैं यहाँ पे, तो आप उसके बारे में थोड़ा सा बताएंगे कि ये that's the main USP of this project, because you have 15 acre of golf range. And it is complimentary, and we are giving lifetime membership of the golf range. Wow, so ये बहुत ही अमेजिंग बात है कि जो यहाँ के रेसिडेंट्स होंगे उनको लाइफ टाइम मेंबरशिप मिल रही है गोल्फ क्लब की। एंड उसके अलावा आप हमें थोड़ा सा मॉडल दिखाएंगे यहाँ के प्रोजेक्ट? डेफिनेटली, प्लीज। सो दिस इज आवर रिसेप्शन एरिया, दिस इज अ कॉमन एंट्रेंस फॉर टावर नंबर 1 एंड 2। यू कैन सी on the ground floor there's exactly same reception area, lobby, waiting lounge, exactly same like this. Come, I'll show you the model. So this is our model. You can see the beautiful layout. This is designed by Hafiz Contractor. So there are 14 towers. You can see this is designed in the L shape. And we are just next to the golf range, so you have almost 19 acres for the green area. So this whole project is CCTV surveillance with a 5-tier of security system. And you can see we have 20,000 square feet of clubhouse, double story. It's a double story clubhouse with a 3-type of swimming pool area and children's park area, yoga meditation center, everything would be there. And as I told you, we are almost on the finishing stage, so now I can show you the actual layout. So main Sonam ma'am se request karungi ki aap inhe please actual flat and sample flat dikhaiye. थैंक यू सो मच विदुषी मैम अपना टाइम देने के लिए। सो गाइज, अब वक्त आ गया कि हम चलते हैं हमारे सैम्पल फ्लैट की तरफ, एंड लेट्स हैव अ लुक एट इट, कम ऑन। सो गाइज, यहाँ आ गए हम पैसेज वे में। तो यहाँ से आपके
टू एलिवेटर्स एंड टू स्टेयरकेसेस रहेंगी आपके फ्लैट तक जाने के लिए. आई एम गोइंग टू बर्न अप माई कैलोरीज एंड टेक स्टेयर्स. कम ऑन. सो फ्रेंड्स, आ गए हैं हम हमारे फ्लोर के कॉमन एरिया में. तो यहाँ पर आपको एक फ्लोर पर चार फ्लैट्स मिलेंगे, साथ ही साथ यहाँ पे दो स्टेयरकेस एंड दो एलिवेटर्स रहेंगे. आगे बढ़ते हैं तो यहाँ आ जाता है हमारा सैम्पल फ्लैट. तो गाइस, ये जिसका एरिया रहने वाला है वो होगा 2072 यानी कि 2072 स्क्वायर फीट. यहाँ पे आपका सर्वेंट रूम रहेगा, इसकी प्राइवेसी अलग से मेंटेन है एंड इसका रास्ता किचन से भी कनेक्ट होता है. यहाँ पर आ जाता है हमारा सैम्पल फ्लैट. तो ये आपका 8 फुट का वुडन डोर रहेगा एंड यहाँ पे आपका नॉर्मल लॉक इन की सिस्टम रहेगा विद वीडियो डोर फैसिलिटी. चलिए आगे बढ़ते हैं. तो यहाँ आ जाते हैं हम एंटर करते ही हमारे फॉयर एरिया की तरफ. एंड आप देख सकते हैं काफ़ी स्पेशियस है, आप ये वॉल्स को भी कंज्यूम कर सकते हैं, कैसे भी कुछ लगा सकते हैं. आगे बढ़ते हैं तो यहाँ आ जाता है हमारा लिविंग एरिया. ना आप देख सकते हैं कि 7-सीटर सोफ़ा लगाने के बावजूद काफ़ी ज़्यादा मूवेबल स्पेस है. शैंडिलियर्स आप देख सकते हैं बहुत ही खूबसूरत लगा है इन्होंने. यहाँ पर आपको एसी की फिटिंग्स मिलेगी एज इट इज़ एंड साथ ही साथ बहुत ही ज़्यादा मूवेबल एरिया है. यहाँ पर आपकी बालकनी रहेगी एंड यहाँ पर आप देख सकते हैं कि उन्होंने बहुत ही अमेजिंग सी डिविजन लगाई है, वुडन पार्टीशन लगाया है. आप इसे अपने हिसाब से लगवा सकते हैं, अपने हिसाब से कस्टमाइज कर सकते हैं. यहाँ पे इन्होंने LED पैनल लगाया है जहाँ पे आप मूवी इंजॉय कर सकते हैं फ्रेंड्स के साथ एंड फैमिली के साथ. तो ये आपको बहुत ही अमेजिंग लाउंज सा तैयार किया है इन्होंने, आप अपने हिसाब से इसको भी कस्टमाइज कर सकते हैं. चलिए आगे बढ़ते हैं तो यहाँ आ जाता है हमारा डाइनिंग एरिया. एंड आप देख सकते हैं कि बहुत ही विंटेज एंड वुडन थीम दी है. आप देखेंगे कि मोस्टली जो घर है यहाँ पे ब्राउन एंड बेज का कॉम्बिनेशन यूज़ किया है, बहुत ही मिनिमलिस्टिक बट बहुत ही ट्रेंडी ही हुआ है. एंड बहुत ही, अगर आप इस टेबल का कर्व भी देखेंगे तो ये टेबल का कर्व भी बहुत ही रॉयल लुक दे रहा है. एंड यहाँ पे आगे देखेंगे तो उन्होंने बहुत ही यूनिक तरीके से इसे डेकोरेट किया है. हर शेल्फ पे कुछ ना कुछ चोपीस रखा है, आप अपने हिसाब से इसे डेकोरेट कर सकते हैं. तो चलिए आगे बढ़ते हैं किचन की तरफ. तो यहाँ आ जाता है हमारा किचन. ये कम्प्लीटली मॉड्यूलर रहने वाला है, इसमें हाइड्रोलिक सॉफ्ट क्लोजर आपको दिया जाएगा. जस्ट हैव अ लुक. इन्होंने बहुत अच्छे से ऑर्गेनाइज तरीके से उसको लगाया, आप देख सकते हैं. हॉब, चिमनी, अप्लायंसेस बहुत अमेजिंगली सेट किए हैं. आप भी कुछ ऐसे ही सेट कर सकते हैं अपने किचन को. तो चलिए आगे बढ़ते हैं. यहाँ आपको मिलेगा ड्यूअल सिंक विद रोटेटिंग फॉसेट एंड यहाँ पे आपको RO एंड गीजर का प्रोविजन भी दिया जा रहा है. तो यहाँ आ जाता है आपका कॉमन वॉशिंग एरिया या बालकनी कह सकते हैं. आप इसे अपने हिसाब से यूटिलाइज कर सकते हैं. एंड यहीं से एंट्रेंस आ जाती है हमारे सर्वेंट रूम के वॉशरूम की एंड सर्वेंट रूम की. चलिए यहाँ से दोबारा आ जाते हैं हमारे डाइनिंग एरिया की तरफ. एंड यहाँ पर आप देख सकते हैं इन्होंने बहुत अमेजिंगली डेकोरेट किया है बुद्धा के स्टैचू के साथ एंड साथ ही साथ यहाँ पे पूजा घर बनाया है इन्होंने. आप इसको किसी भी तरीके से यूटिलाइज कर सकते हैं इस वॉल को, चाहे तो आप पूजा वॉल के तौर पर यूटिलाइज कर सकते हैं या कैसे भी. यहाँ पर उन्होंने बहुत अमेजिंग से क्लोजेट दिए जहाँ पर आप अपनी क्रॉकरी या कुछ भी रख सकते हैं या अपने हिसाब से कस्टमाइज करा सकते हैं जैसे भी आपको तैयार करवानी हो. तो चलिए आगे बढ़ते हैं. तो पैसेज वे में आ जाता है हमारा कॉमन पाउडर रूम जो कि आपकी बहुत ही हेल्प करता है प्राइवेसी मेंटेन करने में. कोई भी गेस्ट आ रहे हैं घर पे वो आराम से ये यूटिलाइज कर सकते हैं बिना आपके बेडरूम एंटर करे. तो चलिए आगे बढ़ते हैं एंड यहाँ आ जाता है हमारा फर्स्ट बेडरूम. सो हियर वी हैव आवर फर्स्ट बेडरूम. एंड जैसे कि मैंने आपको बताया था कि पूरे घर की थीम ब्राउनिश एंड बेजिश है, तो वैसा ही इन्होंने किया है. आप देख सकते हैं पूरा वुडन पैनल तैयार किया उन्होंने बहुत ही अमेजिंग तरीके से. आप भी कुछ ऐसा ही तैयार करवा सकते हैं. ACs आपको एज इट इज़ दिए जाएंगे, साथ ही साथ यहाँ पे इन्होंने वुडन पैनल तैयार किया है. आप भी कुछ ऐसा ही करवा सकते हैं. वार्डरोब्स आपको प्रोवाइड की जाएंगी एज इट इज़, ये मैं आपको दिखा देती हूँ. आप देख सकते हैं काफ़ी ऑर्गेनाइज्ड एंड बहुत ही ज़्यादा स्पेशियस वार्डरोब है. आपका वॉशरूम आ जाता है जो कि आपको एज इट इज़ मिलने वाला है. जस्ट हैव अ लुक. सो दिस इज़ अमेजिंग. आपको बिल्कुल ऐसा ही ग्लास स्ट्रक्चर मिलने वाला है, एज इट इज़ रहने वाला है. एक वॉल हाइलाइटेड रहने वाली है. आप देख रहे हैं कि हाइलाइटेड है, ये कुछ उठा हुआ पार्ट है इसका. बहुत ही सुंदर लग रहा है, बहुत ही यूनिक है.
मैं बहुत कम ऐसी यूनिक वॉल्स आपको देखने को मिलती है। कॉम्बिनेशन आप देखिए, बहुत ही यूनिक कॉम्बिनेशन है टाइल्स का। साथ ही साथ आपको फुल लेंथ वॉल टाइल्स मिल रही है, एंटीस्किक टाइल्स मिल रही है, नीचे ब्रांडेड फिक्चर्स मिल रहे हैं एंड वेंटिलेशन की वॉल्स हैव अ विंडो। चलिए आगे चलते हैं। सो हियर ऑल्सो इन्होंने यहाँ पे एक स्टडी टाइप्स बनाई हैं, आप अपने हिसाब से इसको बना सकते हैं। एंड यहाँ पर आपकी आ जाती है अटैच्ड बालकनी। सो नाउ लेट्स मूव टूवर्ड्स द सेकेंड बेडरूम, कम ऑन। सो हियर वी आर एंट्रिंग द सेकेंड बेडरूम एंड आप देख सकते हैं कि बहुत ही ज़्यादा स्पेशियस बेडरूम्स हैं यहाँ पे। सारे डोर्स इन्होंने बहुत ही यूनिक डिज़ाइनिंग के बनाए हैं, जस्ट हैव अ लुक, बहुत ही यूनिक है, बहुत ही अमेजिंग है। एंटर करते ही हम आ जाते हैं बेडरूम में तो देखते हैं कि यहाँ पे LED पैनल लगा है, बहुत ही सुंदर, बहुत ही यूनिक। एंड जैसे कि मैंने कहा था, दोबारा से मैं कहूँगी कि पूरे घर ब्राउन एंड बेज थीम है, तो वही उसी को उन्होंने मेनटेन किया है। वार्डरोब्स आपको यहाँ पर भी एज इट इज़ प्रोवाइडेड है। आप देख सकते हैं कि इन्होंने बहुत खूबसूरत तरीके से कंसील लाइट्स लगाई है ऊपर, आप भी कुछ ऐसा लगवा सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो आ जाता है हमारा अटैच्ड वॉशरूम। जस्ट हैव अ लुक, स्पेशियस आपको ग्लास पार्टीशन दी जा रही है, साथ ही साथ आपको एंटीस्किक टाइल्स, फुल लेंथ वॉल टाइल्स, ब्रांडेड फिक्चर्स एंड वेंटिलेशन की विंडो भी प्रोवाइड की जा रही है विद अ हाईलाइटेड वॉल। आगे बढ़ते हैं। तो इस घर की बेस्ट बात यह है कि हर रूम के साथ आपको एक अटैच्ड बालकनी मिल रही है, वेरी यूनिक अटैच्ड बालकनी विद एवरी रूम, नॉट दैट्स अमेजिंग। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। नाउ लेट्स मूव टुवर्ड्स आवर द मास्टरपीस ऑफ द होम। यस, आई एम टॉकिंग अबाउट द मास्टर बेडरूम। नाउ हैव अ लुक, बहुत ही ज़्यादा स्पेशियस, वाकई घर का मास्टरपीस विद फुल वुडन थीम। आप देख सकते हैं पूरा वुडन थीम दिया गया है, मैक्सिमम चीज़ें या तो ब्राउन कलर की हैं, बेज कलर के, या फिर वुडन थीम में है। जस्ट लुक एट द वॉल्स, ब्यूटिफुल, बहुत ही अमेजिंग सा वॉल पेपर यहाँ यूज़ किया गया है। आप भी कुछ ऐसा कर सकते हैं। पैनल आप देख सकते हैं कि बाकी दो रूम से काफ़ी अलग पैनल है एंड बहुत ही यूनिक है, बहुत ही अलग ह्यूम है एंड वेरी ब्यूटिफुल। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो आ जाता है यहाँ पे वार्डरोब एंड आप देख सकते हैं कि यहाँ की वार्डरोब भी बहुत ज़्यादा स्पेशियस है। सो वार्डरोब के बाद आ जाता है आपका वॉशरूम। सो आप देख सकते हैं कि घर का मास्टरपीस है तो वॉशरूम भी मास्टरपीस होगा ही। जस्ट हैव अ लुक, बहुत ही यूनिक ग्लास पार्टीशन आपको प्रोवाइड की गई है, शार इंक्लोजर प्रॉपर दिया गया है, एंटीस्किक टाइल्स है, फुल लेंथ वॉल टाइल्स है, ब्रांडेड पिक्चर्स हैं, बहुत ही ज़्यादा स्पेशियस है। एंड वॉशरूम के अंदर भी आपको वार्डरोब्स प्रोवाइड की जा रही है। नाउ इज़न्ट इट अमेजिंग। जैसे कि मैंने बताया था, हर रूम में आपको AC प्रोवाइडेड है। साथ ही साथ आप देख सकते हैं रूम बहुत ज़्यादा स्पेशियस है। इन्होंने एक बहुत ही यूनिक चेयर एंड ये टेबल टाइप्स लगाए, विच इज़ वेरी यूनिक एंड वेरी अमेजिंग। यहाँ पर आ जाती है आपकी बालकनी। तो ये देखा आपने हमारा सैम्पल फ्लैट, अब आपको दिखाते हैं हमारे एक्चुअल फ्लैट की ग्लिम्प्स। चलिए। We'll be right back.
गाइस, मेरे पीछे जो आप व्यू देख रहे हैं ये मैक्सिमा टावर का है, टावर नंबर 14 का। इसका काम ऑलमोस्ट कंप्लीट हो चुका है एंड विद इन दिस ईयर दीज अपार्टमेंट्स विल बी रेडी फॉर पोजेशन। सो व्हाट आर यू वेटिंग फॉर, कॉन्टैक्ट अस राइट नाउ। एंड अभी मैं आपको लेके चलती हूँ हमारे गोल्फ कोर्स की तरफ। चलिए तो फ्रेंड्स, ये है हमारा गोल्फ रेंज। आप देख सकते हैं बहुत ही अमेजिंग है, बहुत ही वाइड ओपन है एंड इसकी मेंबरशिप आपको कॉम्प्लीमेंट्री मिल रही है विच कम्स अलॉन्ग विद बाइंग ऑफ द अपार्टमेंट। तो आप देख सकते हैं कि बहुत ही अमेजिंग चीज़ आपको मिल रही है, बहुत ही अमेजिंग यूएसपी है ये। तो कैसा लगा आपको ये फ्लैट आप मुझे ज़रूर बताइएगा, ये प्रोजेक्ट कैसा लगा मुझे कॉमेंट्स में ज़रूर बताएं। एंड इफ यू लाइक द वीडियो देन लाइक द वीडियो, ऑल्सो डू नॉट फॉरगेट टू सब्सक्राइब टू आर चैनल लाइफ साइट विजिट। दिस इज एंकर सोनम साइनिंग ऑफ। आई विल सी यू विद द नेक्स्ट वीडियो।